एक दिन नन्ही बिल्ली खुले मैदान में घूम रही थी। अचानक उसने एक बड़ी हवा से चलने वाली चक्की को घूमते देखा। बिल्ली को लगा शायद ये कोई खतरनाक चीज़ है, लेकिन हिम्मत करके वो आहिस्ता आहिस्ता उसके करीब गई। करीब जाकर उसे समझ आया कि ये तो सिर्फ हवा से चलने वाली चक्की है। अब बिल्ली डरने की बजाय खुशी से खेलने लगी।